अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। सो विंटर इज़ फाइनली हियर और आज हम जा रहे हैं वाथबा लेक, अबू धाबी। और मैं दिखाऊंगा आपको कैंपिंग मटेरियल सेट। और इधर है हमारे साथ हाय जिमाल, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम आना। और इस वक्त हम निकलने वाले हैं शारजा से, इधर से। और मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा है आज। चलो लेट्स गो टू अबू धाबी। Ana. वही तारिक साहब स्टार्ट क्या पोजीशन है? पहली जो चिकन है ना वो भी जा रही है फ्राई बेसिस पे। चलो जी, पहली चिकन जा रही है अभी। थोड़ी हाइट पे है ज़्यादा। ये माहौल है जी, देखिए।
साइड भी करके ना। Hello. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. How are you? How are you? Bye bye. Bye bye. शान पर सर रखे तू, मैं नींद कहूँ तू सो जाए, मैं आ लिखूं तू आ जाए, मैं बैठ लिखूं तू आ बैठे, मेरे शाने पर सर रखे तू, मैं नींद तू सो जाए। जला एक ऐसी नज़्म कहूँ, जो लफ्ज़ कहूँ वो हो जाए, मैं दिल लिखूँ तू दिल थामे, मैं गुम लिखूँ वो खो जाए। अपने घर वाल जाते जाते तेरे घर वाल मुड़िए नी, अपने घर वाल जाते जाते तेरे घर जो प्यार तेरे नाल बात मिल जे मैनू तू, सारे दिन दियां गल्लां बैठे दस्सां मैं तेनू, तू मैनू भुल्ले ना कदे, मैं ना भुल्लां तैनू।
that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. Okay, finally our trip is finished. So guys, that was Wathba Lake. Now it's time to go to Sharjah. See you in the next vlog.